जंगल में सब कुछ ठीक चल रहा था जब तक बंदर ने कैमरा उठाया। नाम है बंदर, काम है कंटेंट क्रिएशन, और आज जंगल मिशन दिन 3 है। बस ध्यान से उठाऊं, बाबा दिखे नहीं अभी तक। ओ भाई साहब, बंदर जी, केले की चोरी का इल्जाम है, क्या कहना है आपको? मुझे केला मिला पड़ा था, कैमरा ऑन था इसलिए शूट कर लिया। सीखा क्या? चोरी मत करो, लेकिन कैमरा जरूर ऑन रखो। कल मिलेंगे नए मिशन के साथ। हाथी को बनाना है टिकटॉक स्टार। ये था तंदूरी कैमरा जंगल व्लॉग दिन 3।